ओम जी प्रणाम। आज जानेंगे सूखी और पुरानी खांसी अर्थात यदि कफ छाती पर सूख गया, छाती पर कफ का घर घर शब्द होता है, कफ बड़ी कठिनाई से निकालता हो, खांसने से छाती में बड़ी पीड़ा होती हो, इसे छुटकारा पाने के लिए चमत्कार परीक्षित घरेलू इलाज क्या है, आइए इस वीडियो में जानेंगे। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह प्रामाणिक वीडियो आपके लिए मैं बनाता हूं। अब आइए जानेंगे सूखी खांसी से कैसे छुटकारा पाएं। 25 ग्राम अलसी जिसको तीसी बोलते हैं, उनको कूट ले, पीस ले, चूर्ण कर लें। लगभग 375 ग्राम पानी अर्थात लगभग 1 गिलास पानी लें और उसको उबालें। जब 1/3 लगभग 125 ग्राम पानी रह जाए उसे मौल कर छान कर 12 ग्राम अर्थात लगभग 2 चम्मच मिश्री मिलाकर रख लें। इसमें से एक चम्मच 1 घंटे के अंदर से दिन में कोई बार पिलाएं। इससे बलगम छूट जाता है। जब तक छाती साफ ना हो जाए इसे पिलाते रहें। ध्यान दें, जब हम अंग्रेजी दवा लेते हैं बलगम नहीं निकलता है तो गर्मी के कारण कफ छाती में जम जाता है। सूखा हुआ कफ बड़ी कठिनाई से निकलता है और खांसने से कफ निकलते समय बड़ी पीड़ा होती है। उपरोक्त नुस्खे लेने से सूखा कफ छूट जाता है। सूखी और पुरानी खांसी से छुटकारा मिलती है। अथवा आप दिन में अर्थात लगभग 2 बजे के 3 बजे के अंदर पहले पानी पी लें। पानी पीने के बाद नारियल का पानी पी लें, लेकिन ध्यान दें नारियल पानी पीने के बाद प्यास नहीं लगना चाहिए। इससे भी सूखी खांसी ठीक हो जाती है। किसी एक प्रयोग करें। और भी विभिन्न प्रकार की चिकित्सा जानकारी के लिए मेरी दूसरी वीडियो देख लें, डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक दिया गया है। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। सभी ओम नमस्कार, प्रणाम।